हाँ जी तो जो लोग बाद में रिकॉर्डिंग भी देखते हैं टोटल सेवन स्टूडेंट्स बाद में रिकॉर्डिंग देखते हैं तो मेरा मैंने देखा है और पेपर आपका होगा ट्वेंटी नाइन्थ थर्टी को अगर आप ये वाला फॉर्म भरोगे जो भी निकला है पास होने की कोई चिंता नहीं है बिल्कुल भी चिंता नहीं है मैं सबको कह रहा हूँ आप बस फॉर्म भर दो अगर आपने इस बार देना है अगर आपने मार्च वाला देना है तो अलग बात है अगर आप यदि आप इस बार वाला पेपर देने की तैयारी कर रहे हो जुडिशरी भी इस बार टारगेट कर रहे हो तो मैं कहूंगा आप तो हर रोज कम से कम एक घंटा लिखने को दो फिर तो जाके आप इस बार वाला पंजाब टारगेट करो वरना आप नेक्स्ट टाइम वाला पंजाब सोच सकते हो क्योंकि आपको अभी उन लोगों के साथ लड़ना है जिनकी पंजाबी अच्छी है तो अगर आपको इसी बार कंपटीशन में उतरना है तो खुद से भी थोड़ा करना पड़ेगा मैं अभी बता रहा हूँ अगर मैं नहीं बोलता ना ऐसे लिखने के लिए आपको खुद से ऐसे लिखना पड़ेगा अगर आप खुद को जज बनाना चाहते हो ठीक है वरना टाइम बहुत जल्दी निकलता है आपको पता भी नहीं चलेगा टेंथ पास हो जाएगी नोट डील इसीलिए मैं फुल फी रिफंड रखता हूँ इसमें दूसरे बैस में भी फुल फी रिफंड है जुडिशरी में भी पर वहां पे सिर्फ दो महीने में है पहले दो महीने में फुल फी रिफंड होता है आपको बैस खत्म होने से पहले यहाँ पे तो रिजल्ट आने के बाद भी फुल फी रिफंड है अगर आप फेल हो जाओ और सौ से ज्यादा बच्चों ने पिछली बार पेपर दिया कोई फेल नहीं हुआ रीजन मीन क्या था कि मैं आपको टेंथ की तैयारी नहीं करवाता फिर से बता रहा हूं मैंने आपको पढ़ाया जुलिसरी के जैसे ही है तो अगर आप खुद भी खुद को कुछ बनाना चाहते हो तो मेहनत करनी पड़ेगी मुझे याद है 2022 में सिर्फ और सिर्फ 23 23-24 बच्चों ने मेरे साथ टेंथ की थी अगर मैं आपको बताऊं और उसमें से आठ बच्चे जज बने थे और वो सबके सब मेहनती हैं ठीक है तो मैं आपसे भी ये कहना चाहता हूँ कि आप किसी भी डिल्यूजन में मत रहो किसी भ्रम में तैयारी आपको आप करनी है खुद को जज आपने आपने बनाना है और कोई नहीं बनाने आएगा मैं आपकी सहायता तो कर रहा हूँ पर लिखना तो आपको ही पड़ेगा जना वहां मैं नहीं लिखने जा सकता आपके स्थान पर उत्तर आपको पता होगा ये मैं बता रहा हूँ आपसे टेंथ का पेपर तो आप कल देने चले जाओ अगर आपने अब तक की सारी क्लासेस लगाई सारे होमवर्क पूरे किए तब भी पास हो जाओगे

120 प्लस लेके आया ना उसके हाई मेंस क्लियर करने के क्योंकि तो उसने वो कम टाइम में भी वो चीज करके दिखाई है पहले तो मैं आपसे यही कह रहा हूँ अगर जुडिशरी के लेवल की तैयारी करोगे भी, भी आ जाएंगे आए अपने बच्चे के वन थर्टी सेवन आज तक के हाइएस्ट आउट ऑफ तो वन फिफ्टी पिछले मैच में ही आए वो भी बच्चे के तो अपने आपको वार मोड में रखना पड़ेगा आपको ठीक है क्योंकि एक साल से कम का समय है आपको पता नहीं है वरना होगा कुछ नहीं टेंथ पास कर लोगे फिर दो साल बाद नोटिफिकेशन आएगी फिर आओगे फिर लगेगा यार इससे अच्छा तो पिछली बारी कर लेते तो अब तक तो शायद प्रमोशन की तैयारी कर होते। रहे होते समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ तो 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 रिकॉर्डिंग भी सुन रहे हैं आपको लिखना पड़ेगा और कोई नहीं है हल इसका उपाय कुछ भी नहीं है और हिंदी में बताया मैंने आपसे क्योंकि मेरे लिए आप हिंदी भाषा तो कम से कम जानते हैं क्योंकि मैंने आपकी भाषा की बुनियाद हिंदी भाषा पे ही रखी है तो आइए आरंभ करते हैं आपकी कक्षा हमने पिछली बार किया था जी बताइए याद करवाइए क्या किया था जनाब हां एक पैर कटturnा किया था सर एक पैर कटturnा ठीक है जी उस तो आगे बढ़ते हैं वेबसाइट तो को आप सबको पता ही है ना भैया जी सर हाँ जी एक पैर कटturnा देखो हुन तक आपा ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕulfi ਕੀਤਾ ਜੀ ਯਾਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀਕਾਰ ਜਿਸ ਦਾ ਬੇਟਾ ਯਾਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ ਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਕulfi ਜਿੱਦ ਕਰਦਾ ਮੜੀਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਬਲਵੰਤਰਾ ਯਾਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ ਸਰ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਗਦੇਸ਼ उस तो बाद की बात हाँ अंग संग अंग संग याद करवाओ सर किसी कहानी तो इसकी कहानी थोड़ी याद नहीं है मुझे हाँ जी दूसरे सर आपने किया अंग संग आ, सर किया था मुझे भी याद नहीं आ रही मुझे पहले दोनों की याद थी कुलश्री और मणियाद तो दूर हाँ जी चेक करो सर नोट्स में अगर लिखे हैं होमवर्क कुल्फी मड़िया तो दूर अंग संग बाप दी कहानी तो नहीं है अमरीक सुखदेव बताओ मुझे तो याद है हो सकता है मैं गलत हूं चेक कर लो नहीं नहीं जी आप बताइए सर मुझे तो अभी भी नहीं आ मैं हाँ, दूंगो, दूंगो, मैं ढूंढ ही रहा ढूंढो में होगी अमरीक सिंह सुखदेव सिंह अपना बाप दुखी है करतार सिंह तो वो नशे करता है अपने बाप से परेशान है कह रहा बाप कैसे होने चाहिए कह रहा है चिट्टी दाढ़ी वाले ये नहीं थे क्वेश्चन हमने वन लाइनर में ये हमने एमबीडी से किया है लेक्चर याद है पीछे रह जाना सी थुन थुन गोपाल कोई चिंता नहीं है बाद में करेंगे इसमें दोबारा करेंगे डोंट वरी निश्चिंत रहो कुछ चीज आप रिवाइज रिवीजन सारी करनी है ले चिंता ना करो एग्जाम तो दो दिन पहला फिर रिवीजन होएगी तो तुम्हें लग गया चलो बस करो वी आर डन विद टेंथ तो वही है बस लिख दे रहो नेक्स्ट चैप्टर करते हैं आप हूं तक आप देखो इतने दो चैप्टर मान के चल रहे छड़ते एक तो अंग संग एक धरती हेठला बल्द बाकी ता याद है ना फाइव जी सर गूगल आपको यस सर बाकी याद है सर ठीक है बस इतना ही चाहिए वो चिंता नहीं रिलैक्स नेक्स्ट आओ जी केस ਰੁਕੋ ਹਲੇ ਬੰਮਕੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਇਹ ਵਾਲੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ ਵਨਗੀ ਵਨਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਂਦਾ ਹੈ ਕੈਰੈਕਟਰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਤਾ ਨੋਵਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੈਰੈਕਟਰ ਆਂਦਾ ਹੈ ਬੰਤਾ ਫੁੰਮਣ ਤਾਰੂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਭੂਵਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਯਸ ਸਰ ਯਾਦ ਹੈ ਸਰ ਤਾਂ ਨੋਵਲ ਦੇ ਜੈਸੇ ਹੀ ਇੱਕ ਵਨਗੀ ਹੈ ਵਨਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਛੋਟ ਸਟੋਰੀ ठीक है वनगी विच भी तो पूछता पूछता है करैक्टर, ठीक है सारे करैक्टर नहीं करने लिमिटेड करने बंब केस बंब केस पहला पढ़ लो है रुक जाओ। मैं तो समझ लो चाहे इन्होंने सार नहीं दिता नहीं दिता हमारा की है एक रिफ्यूजी परिवार है ਉਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਸਾਈਡ ਆ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕੈਂਪ ਚ ਰਹਿਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਮਾਂ ਬੇਟਾ ਦੋ ਜਾਣੇ ਹੀ ਆ ਬਸ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਇਦ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਡਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਪਰ ਕਹਾਣੀ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਬੰਬ ਪਤਾ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਬੰਬ ਦੇ ਦੋ मीनिंग ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਲਾਸਟ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਦੂਜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਟਾਂਗਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰਸ ਹੋਰਸ ਵੀ ਰੱਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਈਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਵੀਲ ਵੀਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਊਟਰ ਕਵਰ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਸੇਮ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀਲ ਦਾ ਆਊਟਰ ਵੀਲ ਬਣਾ ਰਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬੰਬ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਟਾਂਗੇ ਦਾ ਬੰਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਟਾਂਗੇ ਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਥਾਣੇਦਾਰ ਉਸ ਏਰੀਆ ਤੇ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਆਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਮੋਸ਼ਨ ਦੀ ਜਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਰਿਸ਼ਵਤਖੋਰ ਹੈ ਕਰਪਟ ਆਫੀਸਰ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਜੋ ਹਵਲਦਾਰ ਹੈ ਜੂਨੀਅਰ ਹੈ ਉਹ ਉਸਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਉਸਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੈ ਵਜੀਰੇ ਨਾਮ ਦਾ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਆਇਆ ਸਰੂਬਾ ਮਗਲੋਂ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲੀਏ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਮੋਸ਼ਨ ਪੱਕੀ ਹੈ ਪਰ ਥਾਣੇਦਾਰ ਲਾਲਚੀ ਹੈ ਉਹ ਵਜੀਰੇ ਦੇ ਘਰ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦੀ ਮਾਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀਰਾਵਾਲੀ ਇੱਥੇ ਵੀਰਾਵਾਲੀ ਨਾਮ ਫੇਰ ਆ ਗਿਆ ਕੁਝ ਚਿੰਤਾਵੀਆਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿਸ਼ਨੇ ਦੀ ਭੈਣ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਾਚੂ ਦੀ ਮਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਯੈਸ ਸਰ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਠਾਣੇਦਾਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹਦੇ ਘਰੇ ਪੁੰਜਨ ਵਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੀ ਮਾਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਜੀਰਾ ਘਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੀ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਬਾਂਬ ਬਣਾਉਂਦਾ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਟਾਂਗੇ ਦੇ ਬਾਂਬ ਬਣਾਉਂਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਜਾਂਦਾ ਉਠਾਣੇਦਾਰ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੱਕਾ ਹੀ ਫੜਾਂਗੇ ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਲਿੰਕ ਹੋਣਗੇ ਤਕੜੇ ਜਿਹੋ ਅਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਪੱਕੀ ਵਜ਼ੀਰਾ ਘਰੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਇਹਨੇ ਜਦ ਵਜ਼ੀਰਾ ਘਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਥਾਣੇਦਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਐਦਾਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਸਰ ਮੈਂ ਸਾਈਕਲ ਦੇ ਟੰਗੇ ਦੇ ਰੱਥ ਦੇ ਸਭ ਦੇ ਬਣਾਉਂਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਚੱਲ ਥਾਣੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਥਾਣੇ ਚ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਇਸ ਛੋਟੀ ਜੀ ਸਟੋਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਬੰਬ ਕੇਸ ਸਮਝ ਗਏ दुनिया की सच्चाई भी अजकल करो जी सब तो पहला पढ़ो पहला था पढ़ो आकाश जी उस तो जी उसनेदार दा पात्र चित्रण थानेदार दा पात्र चित्रण थानेदार किस तरह के होंगे उस तरह था है सारे पर जो दिखाया जाता है मूवीज जोक्स जोकॉमे उस तरह का है ਜੋਨ ਜੋਨ ਕੋਚਾਨ ਹੂੰ ਥਾਨੇਦਰ ਬੰਬ ਦੇਸ਼ ਬੰਬ ਕੇਸ ਇਕਾਂਗੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਪਾਤਰ ਹੈ ਇਕਾਂਗੀਕਾਰ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਬਿਸ ਮਜੀ ਬਰੇ ਬਰੇ ਚਿੱਤਰ ਨੂੰ ਚਰਿੱਤਰ ਨੂੰ ਚਰਿੱਤਰ ਨੂੰ ਉਹ ਬੇਸ ਕਰਕੇ ਇਕ ਇਕਾਂਗੇ ਵਿੱਚ ਹਾਸ ਹਸਰਸਰ पैदा किया है ओह थाने विच नवा आया है अते इला इलाके विच अपना रोब रोब रौ, रोब पाने लई सिपाही नू नाल ले नाल ले के गश्त करना निकलता दश्ट करना दश्ट है पेट्रोलिंग करने ओहो वजीरे बंब बनौ, आ, दे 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 बंब ने बम बनो बनाने देके गिरफ्तार कर लेना है। हम्म बेसमाज़ अफसर थानेदार टांगे दे बम बनो। पॉइंटर के साथ लिख के आओगे ठीक है? और आप पॉइंटर याद हो तो जाएं उसके अंदर थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन ही करनी है थिंक टू वरी। थानेदार टांगे दे बम केमिकल बम

ਸਲਾਈ ਉਹ ਇੱਕ ਬੇਸਮਾਜਕ ਅਫਸਰ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੈ ਹੈ ਜੋ ਹੈ ਜੋ ਟੰਗੇ ਦੇ ਬੰਬ ਅਤੇ ਕੈਮੀਕਲ ਬੰਬ ਦੇ ਫਰਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਉਹ ਬਜੇਰੇ ਉਹ ਬਜੇਰੇ ਵਿਰੁੱਧ ਕੋਈ ਸਬੂਤ 71 किते बिना ही उस नू बम केस विच गिरफ्तार कर लेंदा है उस दी बेसमझी वाली तफ्तीश इकांगे विच फास रस पैदा कर दी है इस नू तुसी थोड़ा जे हा रिफ्रेज भी करके लिख सकते हो अपने टाइम में ठीक है नेक्स्ट पढ़ो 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 शाबाश सख्त सुभा वाला थानेदार सख्त सुभाव वाला है ओहो सिपाही अनु सख्त ताड़ना ताड़ना दिन्दा है ओहो हुँ? थाने विच नवा आया है हुँ? इस करके शुरू विच ही अपना रोब सिपाही अते इलाके विच लो, लोका उते पौन पौन

ਉਹਦੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਸੱਤ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਰੋਹੂ ਕੋਣ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਮਕਸਦ ਲਈ ਉਹ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ ਨਨ ਲੈ ਕੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਗਸ਼ਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵੱਡੇ ਸੱਤ ਸੁਬਾਹ ਸੁਬਾਹ ਤੇ 230

गश्त कर करके गश्त करके समय समो सिपाही समय सिपाही उस दे कम करन दे तरीकिया दे प्रशंसा करता है वह अपनी तारीफ बारे सुन के इलाके दे लोकां ऊपर रोहब ਕੌਣ ਕੌਣ ਤੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਬਰਮ ਬਰਮਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਹਾਂ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਕੁੱਟਣ ਮਾਰਨ ਦੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਵੀਂ व्यंगमयी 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 स्वाक्तर व्यंगमयी होता है सर जिस पे मजाक बनाया जा सके व्यंग करना थानेदार सेखिया मारण वाला है ओह तांगे दे बंबा नू केमिकल बंब समझ के वजेरे नू बेसमझी विच गिरफ्तार करदा अते अते उस वालों अपनी योग्यता योग्यता संबंधी मारिया सेखिया उसनु एक व्यंगमई पत्र बणा दिल्ले हाण समझे से ठाणे दाको जी सर कैसा है गूगल आप यस yes, सर आ गया सर समझ इसके बाद पढ़ो आप वजीरे का चित्रण भूवन पेपर में ये भी आता है। यस सर जान पहचान वजीरा बम बम केस इकांगी दा मत पात्र है वजीरा वालिदा पुत्र है उसके वो होर बराते एक बहन है वो पाकिस्तान तो

पेशा से आ रही चुक के लोगों के घर में लकड़ी का काम करने दी भी जाता है जरूरी नहीं आपने ये संद पेशा आ रही वर्ड लिखना ही अपने एग्जाम में आप यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हो वर्ड अपने औजार लेके ठीक है सिर्फ संद शब्द लिख सकते हो संद बोलते हैं टूल्स को पंजाबी में ठीक है यस ठीक है सर सरकारी अफसर तो करन वाला ऊ थानेदार तो

ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਵੀਰਾਵਲੀ ਅਨੁਸਾਰ ਵਜ਼ੀਰੇ ਸਮੇਤ ਉਸ ਦੇ ਤਿੰਨ ਪੁੱਤਰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜਦੇ ਝਗੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਮੇਪਰਾਹਨ ਵਜ਼ੀਰੇ ਦੇ ਦੋ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੇ ਬਰਦਰ ਹੈ ਤਿੰਨ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ एवरीवन ਮਾਰਕ ਦਾ ਕੁਸ਼ਨ ਆਦਾ ਹੈ ਵਜ਼ੀਰੇ ਕਿੰਨੇ ਭਰਾ ਹਨ ਤਿੰਨ ਜਾਂ ਵਜ਼ੀਰੇ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਭਰਾ ਹਨ ਦੋ ਠੀਕ ਹੈ ਯੈਸ

मेरे लेक्चर से पहले ही पंजाबी सीख रहे हो या फिर अभी शुरू किया है आपने नहीं सर मेरे को सर बेसिक पंजाबी पहले से आती थी मतलब मैं आप बोलने से समझ आ रहा था कि इतनी जल्दी मैंने आज तक डे किसी बच्चे को नहीं देखा है से बोलते हैं मुश्किल मुश्किल <laughs> <laughs> सर वेरी गुड मुझे यही लगा मैं यहाँ तो आप बहुत ही ब्रिलियंट हो बहुत मेहनत कर रहे हो जबकि मैं डर रहा था आपके लिए आपको मैंने तीसरी चौथी बार लेक्चर में देखा है

ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਵਿਅੰਗ ਦੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਇਕਾਂਗੀ ਦੀ ਵਣਗੀ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਵਣਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਚਰਿੱਤਰ ਚਿੱਤਰਣ ਹੀ ਪੁੱਛੇਗਾ ਤਾਂ ਅੱਜ ਕਰ ਲਿਆ ਬੰਬ ਕੇਸ ਇਹ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨਾਇਕ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਫਰਨਾਮਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਵਿਆ ਸਮੁੰਦਰੋਂ ਪਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਰ ਲਿਓ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਾ ਕਰੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਵੀ ਕੰਮ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਦੀ ਪੋਇਟਰੀ ਤੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਾਂਗੇ ठीक यस सर चाहे तीन करैक्टर्स लिख लो आज आज ले ना ही इन्ना ही कल मिल दे हाँ ठीक है सर है आ, हाँ जी हाँ जी बोलो अरे एक मेरे को सर एक बात करनी थी सर मेरी फ्रेंड को ज्वाइन ये टेंथ की क्लासेस हाँ जी कोई चिंता नहीं कर सकते हैं जी पर उनको पर रिकॉर्डिंग से स्टार्ट करना पड़ेगा सर हाँ जी सर उन्होंने मैसेज किया था शायद आपको तो आप एक हाँ जी हाँ जी रिप्लाई कर दिया कर दिया सर कर दिया ठीक ठीक है है सर तो सर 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 थैंक थैंक यू यू नो इसमें मिनिमम मार्क्स कितने चाहिए पासिंग के लिए सर, 25, 25 पेपर भी दो दिन पेपर होगा तीन तीन घंटे का आराम से मेन लिखने पे ही जिड़े रिकॉर्डिंग देख रहे हैं भी कह रहे

then judiciary is not this time next time ठीक है so be careful अपनी मेहनत कर दे रहो जो minimum work मैं दे रहा at least उन्ना का लिखना ही तो अड़ी ज़िम्मेदारी है ठीक है फिर तब मैं कह सकता हूँ इस बार हो जाएगा तब मिल दे हाँ कल दोबारा अपना ध्यान रखियो thank you so much सब श्रेय का उसी बोलो चलो कल मैंने कल भी मैंने आपको कुछ homework share किया था हाँ जी हाँ जी करते रहो सर निश्चिंत रहो हो जाएगा अभी वेरी सून एक बार एग्जाम आप ये डेट खत्म लास्ट के टेन डेज आपका सारा काम ए टू जेड सही चलेगा ठीक है तब तक तो लिखते रहो निश्चिंत होकर आप सबसे टेस्ट होंगे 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 नहीं हाँ, हाँ, बिल्कुल होंगे, सर होंगे, क्यों टेंशन ले रहे हो आप ऐसे मत सोचो कि मुझे आप लोगों की टेंशन नहीं है नहीं नहीं सर है क्या नहीं तो मैं देखा था आराम मैं देखो मैं चल रहा हूँ आराम से कि पंजाबी भी हो जाए और उसका लॉ पे भी इम्पेक्ट ना है तो मैं आपको उतना ही काम दे रहा हूं कि आप आधा घंटा मेरे साथ लगाओ उसके बाद 40 45 minutes है और बाकी को ही दो और बाकी जो तो सब्जेक्ट्स को दे रहे हो ठीक है तो पता भी नहीं चलेगा पंजाबी भी हो जाएगी अगर आप मिनिमम काम भी नहीं कर रहे हो अ हेडेक क्योंकि आप कोई भी होमवर्क ना करो तब भी पास हो जाओगे पंजाबी में सिर्फ क्लास वर्क करके पर वही है जुडिशरी नहीं होगी और टेंथ में पास होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है मैं फिर से कह रहा हूँ बहुत इजी है ईजीएस्ट है आप अगर मैं आपको पिछले बैच के स्टूडेंट से इंटरेक्ट करवाऊंगा कभी तो क्लास में तो मिलते हैं कल दोबारा अपना ध्यान रखियो जी सत श्रीकाल जी सत श्रीकाल सर अच्छा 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 अच्छा